जानते हो लापता लोगों के केसेस क्यों नहीं लेने चाहिए हमें? सिंपल, अगर किसी का बच्चा लापता है तो उसे ढूंढना उनकी खुद की जिम्मेदारी होनी चाहिए, और अगर बच्चा अपनी मर्जी से भागा है तो हमें उसके फैसले की इज्जत करनी चाहिए ना। यानी कि ऐसे मामलों में हमारे लिए कोई जगह नहीं। आप समझे क्यों? बोलो भैया। हाँ जी, मैं समझ गया बॉस भाई। तो टाइम वेस्ट मत कर, नोटिस डाल दो और फिर जल्दी से जाकर खाने के लिए कुछ ले। हम गुमशुदा लोगों के केस नहीं लेते तो हमारा सर खाकर पेट मत मारो।